तो हेलो भाई, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो जैसा कि बाइक को आप देख सकते हैं, अपनी होंडा SP125 यानी कि हैशटैग अपनी एंजल। तो इस बाइक में जो है बाइक के साथ साथ एक छोटा सा और काफ़ी जो है घटिया भी कह सकते हैं हम, एक प्रॉब्लम मिल जाता है जो कि थोड़ा सा इरिटेट कर देता है। ऐसा प्रॉब्लम इस बाइक के साथ में मिल जाता है। तो उस प्रॉब्लम का जो एक छोटा सा सॉल्यूशन मुझे मिला है, वो क्या है, प्रॉब्लम क्या है, सब कुछ आपको इसी वीडियो में पता चलने वाला है। जिस प्रॉब्लम से जो है मेरे जैसे जो है काफ़ी सारे जो SP125 ऑनर है वो परेशान ज़रूर होंगे। तो वीडियो को आप एंड तक ध्यान से ज़रूर देखना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ जाएगी, क्या प्रॉब्लम है, क्या सोल्यूशन है। तो बाकी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर ही सकते हैं, बाइक से रिलेटेड ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम पास के। तो यार सबसे पहले बात करते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। जैसा कि सभी को पता होगा कि SP125 का चाहे ड्रम मॉडल हो या फिर चाहे जो है डिस्क वाला मॉडल हो, यहाँ पर जो है सामने से इधर किधर से जो है कोई तो ऐसा धड़म करके जब भी हमारी बाइक जो है गड्ढे में जाती है तब एक साउंड आता है जो कि काफ़ी इरिटेटिंग है। तो मैंने जो है शोरूम वालों से बात की तो उन्होंने कहा कि ये जो है CBS का साउंड आता है, और इसका जो है पहले मैंने सॉल्यूशन उनसे मांगा तो उन्होंने कहा है कि जो है इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। मैंने जो है खुद से भी काफ़ी कुछ सोचा, काफ़ी कुछ ट्राई किया इसके लिए, लेकिन जो है इसका प्रॉपर कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। तो ये जो प्रॉब्लम है वो है CBS का, यानी कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम। उस वजह से जो है यहाँ पर आपको साउंड, ये इरिटेटिंग साउंड जो है देखने को मिल जाता है। ये प्रॉब्लम जो है फेस करना ही पड़ता है। इसका जो है काफ़ी सारे लोगों को सॉल्यूशन चाहिए था, जो कि एक छोटा सा सॉल्यूशन आज अपने को जो है यानी कि मुझे मिल चुका है। जैसे कि मैं बाइक का काम करने के लिए यहाँ पे जो है शोरूम में आया था, और बाइक को आप देख ही सकते हैं, जो है एकदम टकाटक बाइक आपको दिख रही होगी। वॉशिंग वगैरह इसका कर लिया और कुछ छोटा मोटा काम था वो भी कर लिया। तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है कैसे मिला और क्या मिला ये मैं आपको जो है अब बताता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं, यहाँ पर जो है ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैंने नहीं किया, ये जो है शोरूम वालों ने, यानी कि वहाँ पर एक काम करने वाले बंदे ने किया। जो साउंड आता था, मैंने उनको बताया कि भाई मेरी बाइक में जो है ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, काफ़ी दिनों से जो है इसका सॉल्यूशन मैं ढूंढ रहा हूँ लेकिन कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। तो उन्होंने जो है एक छोटा सा यहाँ पर रबर लगा दिया, जिसकी वजह से मैंने जो है बाद में जब थोड़ा सा भी जो है बाइक को चलाया और गड्ढे वगैरह में ट्राई किया तो मुझे वो साउंड जो है फ़िलहाल तो सुनाई नहीं दिया। तो ये सॉल्यूशन जो अपने को मिला ये वर्क करता है या नहीं, मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में इसके एक्सपीरियंस के बारे में ज़रूर बताऊंगा कि ये कितना वर्किंग है, या फिर जो है इससे कोई भी डिफरेंस नहीं है, इससे जो है प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं, सब कुछ आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में पता चल जाएगा। तो प्रॉब्लम यहाँ पर था CBS का। जब भी जो है हमारी SP125 बाइक जो है गड्ढे वगैरह में जाती थी तब सामने से यहाँ पर जो है एक साउंड आता था धड़म करके, ऐसे जो है थोड़ा सा इरिटेटिंग साउंड आता था। तो ऐसा प्रॉब्लम था और उसका सॉल्यूशन आज अपने को ये जो है रबर का एक सॉल्यूशन मिला है, जिससे थोड़ी देर के लिए जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रॉब्लम जो है पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब, जिससे जब भी मैं वो वीडियो अपलोड करूँगा उसका जो है नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। उस वीडियो से जो है आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यार कुछ ऐसा जो है मुझे इस प्रॉब्लम का यहाँ पर सॉल्यूशन मिला है। तो इस सॉल्यूशन को जो है आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं, या फिर जो है आप कुछ दिन 2-4 दिन इंतज़ार कर लेना। मेरे एक्सपीरियंस के बारे में मैं आपको बता ही दूँगा। उसके बाद अगर ये सॉल्यूशन वर्किंग है तो आप बिल्कुल जो है इसको ट्राई कर सकते हैं, और ये जो है काफ़ी बेटर हो जाएगा अगर ये प्रॉब्लम इस बाइक से चली जाए। और ये जो अपने को सॉल्यूशन मिला है वो अगर वर्क करता है तो काफ़ी बेटर हो जाएगा, क्योंकि ये जो है प्रॉब्लम बाइक राइड करते टाइम जो है थोड़ा सा ज़्यादा ही मूड ख़राब कर देता है। तो अगर वर्क करता है तो वही समझ रहे हो ना। ओके। तो आज के लिए अपनी बकबक जो है, बकबक बोले या फिर इन्फॉर्मेशन जो भी आपको सही लगे आप बोल देना। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो और इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर से कर देना, बाइक से रिलेटेड ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस देखने के लिए। और अगर आपको जो है SP125 से रिलेटेड कोई और वीडियो चाहिए, कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके जो है पूछ सकते हैं, उसका आपको रिप्लाई मिल जाएगा।
तो जल्द मिलेंगे किसी और वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक ध्यान से देखने के लिए थैंक यू सो मच।